तो दोस्तों ये मेरे पास RS 200 अभी अभी आए मेरे पास शॉप में। एक छोटा सा टैपिड नॉइज। नॉइज मतलब ये काफी इरिटिंग नॉइज होते हैं। इंजन से साउंड ऐसा निकलता है कि लगता है गाड़ी ही नहीं चलाएंगे। कस्टमर बोलते हैं कि गाड़ी नहीं चलाएंगे, ऐसा चीज नॉइज निकल रहा है। तो इसी नॉइज को आज सेटिंग करने वाले हैं। टैपिड को कैसे मिलाना है, टैपिड कौन सी जगह पे रहता है, क्या खोलने पड़ता है, ये सारा चीज इस वीडियो पे कवर करेंगे। आप लोग हमारा वीडियो तो देखते हैं फ्रेंड्स, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, लाइक नहीं करते। एक लाइक करिए जरूर, ताकि हमको वीडियो जो बना रहे हैं आपको हमको खुशी हो कि आप लाइक कर रहे हैं, आप देख रहे हैं वीडियो को। अच्छा लग रहा है कमेंट करिए, खराब लग रहा है तो कमेंट करिए। तो चलिए मैं इस टैपिश नॉइज को कम्प्लीटली रिमूव करके दिखाते हैं। पहले आपको सुनाते हैं, इधर आइए, गाड़ी इधर लेके आइए, आवाज सुनाते हैं कि कैसे आवाज ये कर रहा है। जैसे इंजन को ऑन करने रहे ना, ये देखिए। तो ये टैपिड नॉइज है ना, ये जो टैपिड नॉइज है, ये ऐसा नॉइज है ना, बड़ा कान में लगता है। ये नॉइज है बहुत कान में लगता है, मतलब चिड़ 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 आवाज करता है। तो इसको आज हम सेटिंग करेंगे और दिखाएंगे आपको सेटिंग करके। तो चलिए वीडियो पे बने रहिए, पूरा देखिए, ताकि क्या क्या चीज हम खोल के कर रहे हैं, कैसे सेटिंग कर रहे हैं, कौन सा गेज प्लेयर से हम सेटिंग कर रहे हैं। तो चलिए आइए मैं दिखाता हूँ। ये देख पा रहे हैं ना, टंकी हम यहाँ से रिमूव कर दिए, मतलब टंकी खोल दिए। और ये रबर को भी हटाना पड़ता है, और ये जो फिल्टर बॉक्स है ये इसको भी हटाना पड़ता है। तब जाके ये अंदर में ये जो कवर दिख रहे हैं आपको, ये कवर, मैं लाइट जला देता हूँ। ये जो कवर है इसको खोलना पड़ेगा, और इसी के अंदर में ये टैपिट निकलेगा। 10 नंबर बोल्ट है, 4 को खोल लेना है। इसको अभी खोल रहे हैं हम लोग, ये खुल रहा है। तो देखिए ये हेड कवर ये निकाल दिए हम। ये हेड कवर ऐसे रहता है, ये इसके ऊपर में रहता है। अब ये देखिए टैपिट का नॉइज है ना, ये देखिए ये हिल रहा। हाथ से अगर स्क्रॉल करिएगा ना तो हिलेगा। अगर हिल रहा तो टैपिट नॉइज है। अदरवाइज आप यहाँ से चेक करना होगा कि रॉकर वगैरह ये तो टूटा नहीं ना है। ये अगर रॉकर टूटा रहेगा ना तो काफी ज्यादा नॉइज कर, मतलब नॉइज करेगा। ये चीज ध्यान में रखना है कि जब भी टैपिट आप मिला रहे हैं तो उसको नए टैपिट जो कैम होता है, कैम वगैरह ये सब चेक कर लेना है। उसके बाद और अगर कैम सही है तो आप इसको टैपिट खाली मिला दीजिए, उसके बाद नॉइज चला जाएगा। तो ये जो कैम है ना, तो पहले आपको टॉप में कर लेना होगा। ये टॉप में दोनों रॉकर फ्री होने चाहिए, तब जाके ये टैपिट मिलेगा। तो आपको मिलाना कैसे है, यहाँ पे मैग्नेट है, इसी जगह से मिलाना है आपको। तो चलिए मिला लेते हैं, उसके बाद इसको टॉप में कर लेते हैं पिस्टन को, उस बाद देखते हैं इसको कितना रखना है। ये चीज़ आप मेज़रमेंट कर लीजिए, नहीं तो दिक्कत होगा। तो इनलेट जो होता है, इनलेट में आपको 0.5 mm रखना है। आउटलेट में आपको रखना है 0.8 mm तक रखना है। अगर काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ है तो आप उसको मेज़रमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ जानना ज़रूरी है, नहीं तो नॉइज़ ख़त्म नहीं होगा, ठीक है। आउटलेट 0.8 mm तक रखना है आपको। और जो इनलेट है, इनलेट का रखना है आपको 0.5 mm, ये 0.5 mm। तो इसमें थोड़ा सा नॉइज़ आने का चांसेस रहता है, क्योंकि पुराना गाड़ी होने के बाद ज़्यादा चांसेस रहता है नॉइज़ होने के लिए। तो हम क्या करते हैं, इसमें 0.4 mm का जो है ये इनलेट में रखते हैं, और 0.5 में इसको रखते हैं। तो परफेक्टली सेटिंग हो जाते हैं, और गाड़ी में कोई दिक्कत भी नहीं होता है, और स्टार्टिंग वगैरह का भी दिक्कत नहीं होता है। स्टार्टिंग भी सही होता है और सारी चीज़ सही होता है। तो इसी में मिलाएंगे, मिला करके मैं आज नॉइज़ देखते हैं, इसको गाड़ी फिटिंग करके देखेंगे। तो पहले मिला लेते हैं। फ़िलहाल आपको मिलाने के लिए एक टाइमिंग यहाँ पे, ये जो देख रहे हैं यहाँ नीचे में, ये टॉप में रखना है। ऐसे उधर के साइड से मिला नहीं सकते आप, ठीक है। यहाँ से मिला करके टॉप में कर लेना है, उसके बाद इसको एडजस्टमेंट करना है सही से। तो फाइनली अब ये सारा चीज़ फिटिंग कर दिए। टैपिट एडजस्टमेंट आपको दिखाए, सेम उसी तरह से आपको करना है, बाकी नॉइज़ एकदम मूव हो जाएगा। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं फाइनली एक बार। चाबी इग्निशन तो ऑन ही है। अभी देखिए बाइक को स्टार्ट किए हैं,
देखिए साउंड, एक्सीलरेटर छोड़ दिए तो छोड़िए एक्सीलरेटर, देखिए साउंड कितना मस्त हो गया। जो छिट नॉइज़ था ना, ये नॉइज़ ख़त्म हो गया बिल्कुल। तो आप इसी तरह ट्रैफिक नॉइज़ को ख़त्म कर सकते हैं। ठीक है, क्लियरेंस को अच्छी तरह से चेक करके, आप रॉकर वगैरह को चेक करके आप ट्रैफिक नॉइज़ को इस तरह फिक्स कर सकते हैं। तो चलिए कोई अगली टॉपिक लेके आएंगे और अगले वीडियो पे। तब तक के लिए बाय बाय। अच्छे रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, और ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और लाइक ज़रूर करिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं।